एक ऐसी चींटी जिसके काटने से आपकी मौत भी हो सकती है। आखिर कैसे, वो भी एक छोटी सी चींटी के काटने से? अरे हाँ भाई हाँ, बताता हूँ। देखिए, इस चींटी का नाम है बुलेट एंड, जिसके काटने से एक बंदूक से लगी गोली जितना ही दर्द होता है, क्योंकि इस चींटी के पास होता है न्यूरोटॉक्सिक जहर, जिसके काटने से बहुत ही भयानक दर्द होता है। लेकिन अगर आपको एक ही साथ बहुत सारी चींटी काट ले और सही समय पे अगर आपको इलाज नहीं मिल पाया तो फिर आपकी मौत तो पक्की है। लेकिन आपको चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि ये चींटी सिर्फ साउथ अफ्रीका में ही पाई जाती है।